रोहन कफ कैसे होता है? करो, कफ कैसे होता है बेटा? बोलो ना, कफ कैसे होता है? तब तो चला करो ना, करो और करो। कफ बताओ, कफ कैसे होता है? आपको कफ बताओ। ऐसे होता है कफ? चलो और करो कफ। कफ कैसे होता है? हाँ, कफ कैसे होता है रोहन?